बिजनौर में हुई मौसम की पहली बारिश ने सभी सड़कों को जलमग्न कर दिया। ख़ासतौर से नई बस्ती, पुरानी स्टेट बैंक कॉलोनी और मिर्दागान। आप देख सकते हैं मिर्दागान का लाइव शॉट आपको मैं दिखा रहा हूँ। मिर्दागान में घुटनों घुटनों तक पानी भरा हुआ है और बच्चे बाकायदा इसके अंदर तैराकी का मज़ा ले रहे हैं। सिर्फ 10 मिनट की बारिश हुई है। सिर्फ 10 मिनट की बारिश में मिर्दागान की जो बाहर वाली मस्जिद है उसके बाहर का नज़ारा ये आप देख सकते हैं। मिर्दागान काफ़ी बड़ा और मशहूर मोहल्ला है। चेयरमैन ख़ुद मिर्दागान के रहने वाले हैं और ये हालत आप देख सकते हैं। सड़कों की पानी घुटनों घुटनों तक भरा हुआ है। बाकायदा बच्चे 10 मिनट की बारिश में ही तैराकी कर रहे हैं। क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद मुशर्रफ है। मोहम्मद मुशर्रफ। जी, उप चाइनो। मोहम्मद मुशर्रफ, ये क्या मामला है? ये इतना पानी यहाँ भरा हुआ है, आप देख रहे हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ वीडियो में ये और आप खुद भी देख रहे हैं। जी जी इस कदर पानी भरा हुआ है। अब तो चेयरमैन आपके मोहल्ले के हैं। जी। ये क्या पानी की निकासी की कैसे सॉल्यूशन होगा? सर कोई कंप्लेन करी आपने? चेयरमैन की तो कोई प्रॉब्लम नहीं है सर। ये प्रॉब्लम है थोड़ा सा, ये नाले छोटे हैं और बरसात में ये हर दफ़ा ऐसे होता है। ये थोड़ी सड़कें थोड़ी सी ऊंची है, नाले नीचे है, इसलिए थोड़ी प्रॉब्लम होती है और कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये बरसात में ऐसे ही होता है, वैसे कोई प्रॉब्लम नहीं। कोई कंप्लेन करी आपने कभी? नहीं, कंप्लेन की तो कोई ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि बरसात में तो कहीं भी हो पानी तो भरेगा। ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप और मोहल्ले में जा सकते हैं। काजीपाड़ा है और चाशीरी है, उसमें कहीं पानी इतना नहीं है। नहीं, यहाँ तो बहुत ज़्यादा पानी है। और काजीपाड़ा में और मिर्जान में थोड़ा सा अंतर रहता है, क्योंकि मिर्जान थोड़ी ऊंचाई पे है, काजीपाड़ा थोड़े नीचे है। तो यहाँ पे सड़कें सही होनी चाहिए ना, सड़कों के लिए कोई आवेदन? थोड़ी सी देखो जो गड्ढे हैं, क्योंकि अभी 10 मिनट की सिर्फ बारिश पड़ी है जिसमें इस कदर पानी है कि बच्चे स्विमिंग कर रहे हैं। ये थोड़ी बहुत तो देखो प्रॉब्लम होती है, सभी को होती है, पानी की तो प्रॉब्लम होती है, तो पानी के अंदर रहता है, इसलिए थोड़ी प्रॉब्लम।